एक और चीज, ये जो ईमान है, ये अमन है, इट विल नेवर बी स्टैटिक, इट विल कीप गोइंग अप एंड डाउन, कभी ये ज्यादा होगा कभी कम होगा. सो यू आर अ नॉर्मल पर्सन. इफ देर आर टाइम्स वेन यू डोंट थिंक राइट इन योर हार्ट, देर आर टाइम्स वेन जितनी भी आपने कोशिश की, यू आर वर्किंग ऑन योर अकीदा, यू आर नॉट, बट यू एंड अप सेइंग समथिंग बैड, होगा. इसी तरह से समटाइम आपका एक्शन नहीं हो सकेगा. यू आर अ नॉर्मल पर्सन इफ दिस हैपन्स. अब उस वक्त क्या करना है? आई हैव सीन पीपल जिनका ये प्रॉब्लम हो जाता है, हार्ट डजंट एग्री विथ व्हाट इज देयर इन कुरान एंड सुन्ना. एट टाइम्स दे सेड समथिंग सो बैड टू अ पेरेंट, टू अ ब्रदर सिस्टर, टू अ फ्रेंड, टू अ टीचर, एंड लेटर दे रिग्रेट. दे डिड एन एक्शन विच इज टोटली हराम. Sometimes it could only be a screen in your hand because of which you are doing this action. And while you are doing it, something inside you keeps telling you, you believe that the knot is very tight. You strongly, if you start analyzing yourself from today, you will believe, nahi, mera Allah ke upar pakka yakeen hai. Mujhe pata hai day of judgment hai. Main Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko pakka maanti hu. I believe in all these things. And then you get confused. Maine ye kyun kiya? Maine, why did I see this side? Why did I talk to someone? Why did I do this haram thing? Maine kyun kiya? Why? Because your iman keeps going up and down. And Allah subhanahu wa ta'ala is so kind that through Quran and Sunnah, He has guided us that kabhi ye ho jaye, to pata hai kya karna hai? Do the right thing. Kyunki kuch log kya karte hai? Wo kehte hai, पता है क्या, मुझसे बहुत गुनाह हो जाते हैं तो अब मैं नमाज छोड़ दिए, मैं अब कुरान नहीं पढ़ता. I've seen girls, very practicing girls, take away their hijab because they made one mistake when their iman level was down. They took off their hijab and now they feel like total failure despite the fact when you talk about their aqeedah and you assess their knot, it's tight. They feel like a failure and they're not coming back. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala gives us hope. Quran hume bahut hope deta hai. Ab kin kin cheezon se humne dekhna hai ki iman badhta hai? Aapke paas wo list honi chahiye. Pehli cheez, Quran padhne se. Jab aap Quran padhte hai, you get peace. And I will advise especially all of you ki aap na daily, just keep 15 minutes. Or at least 3 to 4 times a week, keep 15 minutes. उन 15 मिनट्स में यू डू द रेसिटेशन एंड यू रीड द ट्रांसलेशन. और अगर कोई आपके पास तफसीर है तो उसमें से थोड़ा सा वो पढ़ लें कि रिलेटेड हदीस. इट विल हेल्प यू. दिस विल ब्रिंग पीस इन योर हार्ट. दिस विल टाइटन दैट नॉट. दिस विल हेल्प यू फिक्स व्हाट यू आर थिंकिंग इन योर हार्ट, व्हाट यू से विद योर टंग एंड योर एक्शंस. एंड दिस इज नॉट जस्ट फॉर यू पीपल सिंस यू आर यंग. This goes for me. This goes for your parents. This goes for all the Muslims. दूसरी चीज क्या है? आपको जो है फिक्र होनी चाहिए इस चीज की. जैसे अगर आपने यहां पे अपना फोन छोड़ दिया, टेबल पे फोन रखा एंड यू वेंट डाउन स्टेयर्स और एकदम आपको याद है मेरा फोन था मेरे पास, क्या करते? यू लेफ्ट इट इन अ पब्लिक प्लेस समवेयर. आराम से बैठे रहते हैं नीचे, मैं फोन वहां छोड़ रही हूं. What do you do? Panic. Or your wallet. या घर में आपने अपना Snapchat account खोला हुआ था on your laptop which is used by your brothers and sisters as well. और आप उसको खुला छोड़ा है और एकदम आपको यहां आके याद आया, ओह, how does it feel? Panic. So जब आपको लगे कि आपसे कोई चीज गलत हुई है, rather than going feeling low about it and feeling like a failure, tell yourself, pause, I am normal person. मैं कुरान पढ़ूंगी एंड आई एम गोइंग टू बी वरीड अबाउट इट. मैंने हर दिन सोचना है, इज माई हार्ट पीसफुल? इफ देयर इज पीसफुल, इफ इट इज नॉट पीसफुल, आई हैव टू डू समथिंग अबाउट इट. पैनिक मोड में आके एकदम सोचना, लेट मी डू समथिंग अबाउट इट, मुझे कुछ करना चाहिए. फिर जितना आप गुनाह करेंगे, सिन करेंगे, उतना आपका पीस हार्ट में से खत्म हो जाएगा. How do you feel when you have been so angry and mad and you actually talk to someone? You were so angry and mad and you gave someone peace of your mind.
और लिया गुस्सा अपना, उसके बाद कैसी फीलिंग होती है? अब कहते हैं बड़ा मजा आया, कॉफी पीते हैं हम, चलिए। अच्छा चले, कॉफी भी पी रहे हैं, मिल्क शेक भी पी रहे हैं, इंजॉय भी कर रहे हैं, किसी फ्रेंड को बता भी रहे हैं, आज तो मैंने उसकी ऐसी क्लास ली, ऐसा उसको सीधा किया, सिर्फ दिल में क्या हो रहा होता है उस वक्त? बुरी सी फीलिंग होती है कभी, कोई अजीब सी अनएक्सप्लेन्ड फीलिंग होती है। समटाइम वी आर नेस्टेड टूवर्ड्स पीपल, किसी की बैक बाइटिंग की, झूठ बोल दिया, अंदर से कुछ फील होता है, होता है ना फील? अल्लाह ताला ने हमें वो अलार्म सिस्टम दिया है कि हमें वो चीजें फील होती हैं जब हम गुनाह करते हैं। सो क्या करना चाहिए? गुनाह तो हो गया, यू कांट गो बैक इन टाइम, क्या करना चाहिए? आई वॉन्ट टू इंक्रीज माई ईमान बिकॉज दिस इज गोइंग टू ब्रिंग डाउन माई ईमान, द पीस इन माई हार्ट, वट डू आई डू? अब मैंने कर दी गलती, आई मिसबिहेव विद माई पेरेंट, मैंने छोड़ दी नमाज, मैंने बैक बाइट कर लिया, मैंने गुस्सा कर लिया, मैंने झूठ बोल दिया, अब हो गया, अब मैं क्या करूं? क्या करना चाहिए? क्या करेंगे? नमाज छोड़ी है तो क्या करेंगे? फौरन कजा पढ़ेंगे, ठीक है? एंड देन मेकिंग अ प्लान फॉर फ्यूचर के मैंने आगे है करना। बैक बाइट किया तो क्या करेंगे? नेक्स्ट टाइम नहीं करेंगे, ठीक है, अभी क्या करेंगे? इस्तगफार पढ़ें फॉर ऑल सच सिंस, झूठ बोल दिया और कोई गुनाह कर दिया, लॉट ऑफ इस्तगफार। एंड येस, वेर एवर यू कैन मेक चेंजेस, उन चेंजेस को करें। अच्छा, जेलसी, इफ यू हैव जेलसी दिस इज गोइंग टू ब्रिंग डाउन योर ईमान, डोंट बी जेलस ऑफ पीपल। ओके, व्हाट एल्स? द लव ऑफ द प्रॉफिट, इज इट गोइंग टू इंक्रीज योर ईमान और ब्रिंग डाउन योर ईमान? इंक्रीज योर ईमान, ठीक है। सो व्हाट यू नीड इज यू हैव टू वर्क ऑन ऑल दीज फैक्टर्स। एंड देयर इज अ वेरी ब्यूटिफुल हदीस, उस हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, तीन क्वालिटी, तीन खसलतें जिसमें पाई जाएंगी उसने ईमान की मिठास को पा लिया। हलावत ईमान इज समथिंग दैट वी शुड बी ऑप्टिंग फॉर, हलावत ईमान। हलावत ईमान क्या है? उसकी मिठास, आपको इतना मजा आए, लाइक यू समटाइम्स लुक एट सम ऑफ योर फ्रेंड्स हु आर एंजॉइंग एवरीथिंग दैट देयर पेरेंट्स आर टीचिंग देम। वो नमाज भी पढ़ रहे हैं, वो कुरान भी पढ़, आप कहते हैं, आप दिल में सोचती हैं उनको कैसे इस चीज में मजा आता है, मतलब मैं कर रही हूं मुझे मजा नहीं आता। लेट्स लुक एट दीज थ्री थिंग्स जो हमें हदीस में पता चलती है, जो अगर हम करें तो हमें भी मजा आएगा। क्या है ये? कि अल्लाह उसके रसूल उसके नजदीक सबसे ज्यादा महबूब होते हैं। अल्लाह सुभान व तआला एंड द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैव द टॉप मोस्ट प्रायोरिटी इन योर लाइफ, नंबर वन। नंबर टू, वो किसी इंसान से महज अल्लाह की खातिर मोहब्बत करें। लाइक यू डोंट टेक केयर ऑफ योर पेरेंट्स एंड दे टेक केयर ऑफ यू, यू डोंट रिस्पेक्ट योर सिबलिंग्स अनलेस दे रिस्पेक्ट यू, यू डोंट रिस्पेक्ट योर टीचर इफ शी इज नॉट अ गुड टीचर। आपके जितने हलाल रिलेशनशिप्स हैं उन सब में यू टेक केयर ऑफ दोज रिलेशनशिप फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुभान व तआला, बिकॉज मैंने, अल्लाह ने मुझे ये काम कहा है, मैं तो इसलिए करती हूं, मैं तो इसलिए करना, मुझे रिटर्न मिले ना मिले मैंने तो अल्लाह के लिए करना है, बिकॉज रिटर्न मुझे अल्लाह ने देना है। कैसे देना है? पीस इन माई हार्ट, पीस इन माई हार्ट, ये चीज आनी है। और तीसरी चीज, वो कुफर में वापस लौटने को ऐसा बुरा जाने जैसा कि आग में डाले जाने के बराबर जानता हो, यानी जो वो गलत काम करता था वो उसके बारे में जब सोचे तो वो सोचे उफ, ये ना कि हाय पता है आई यूज टू एंजॉय माई लाइफ सो मच बिफोर आई स्टार्टेड कमिंग टू दिस कुरान क्लास, इतना मजा आता था, हम गाने सुनते थे, हम डांस पार्टीज करते थे, कितना मजा आता था, अब हम कुछ नहीं कर सकते, देन यू वोंट एंजॉय ईमान। फिर तो आपको वो चीजें याद आती रहेंगी, आते कि नहीं मैंने जो भी किया ना, नहीं, दैट वॉज नॉट राइट, I enjoy this life more. Unless you start enjoying this life more the way it is, तो आपको जो है किसी चीज में मजा नहीं आएगा। दो तीन important चीजें यहां पर बताना चाहूंगी। Number one, जिसने भी कलमा पढ़ लिया, we need to be very clear about this concept. This is part of our अकीदा। जिसने भी कलमा शहादत पढ़ लिया और उसने कह दिया कि फेस वैल्यू पे ला इला इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, we are not going to finger point that person saying he is a kafir, he is a munafiq. Wo kaam kar raha hai ya nahi kar raha, this is between him and Allah. Main apne par kaam karungi, main kisi ko label nahi karungi. Number two,
दो टर्मिनोलॉजीज हैं जो आपने समझ ली, एक है मुस्लिम और एक है मोमिन. क्या फर्क है इनमें? मुस्लिम इज समवन हू सबमिट्स एंड मोमिन इज समवन हू हैज ईमान. वी हैव जस्ट टॉक्ड अबाउट ईमान. तो जिसने भी सबमिट करते हुए कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, उसने सबमिट कर दिया. ऑल द पीपल हु आर मुस्लिम्स, विल दे ऑल बी मोमिन? विल दे ऑल हैव ईमान? नो. बट ऑल द पीपल हु आर मोमिन और हैव ईमान, विल दे बी मुस्लिम्स? यस. दैट मीन्स जो भी कह देता है मैं मुसलमान हूं, आप ये कह रहे ठीक है ये मुसलमान है. लेकिन कभी कभी हम क्या कहते हो, हम कहते हो देखो डिड यू सी दिस मुस्लिम. पता है मैंने फेसबुक पे, मैंने सोशल मीडिया पे एक वीडियो किसी ने मुझसे शेयर की थी, यू विल नॉट बिलीव इट. दिस वॉज अ पर्सन विद अ बियर्ड, दिस वॉज अ लेडी विद हिजाब. अस्तगफिरुल्लाह द काइंड ऑफ थिंग्स शी वॉज डूइंग. दैट मीन्स शी इज अ मुस्लिम बट शी इज नॉट, और ही इज अ मुस्लिम बट ही इज नॉट मोमिन. उसका ईमान नहीं है. हमें क्या करना चाहिए? Rather than labeling that person, हमें उसके लिए दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह इसको ईमान दे. लेकिन जिसके अंदर ईमान होगा वो ऐसा काम नहीं करेगा. अगर कोई कबीरा गुनाह भी करता है तो वो स्टिल मुसलमान रहता है. यानी हम किसी को, हम ये तो कह सकते हैं यू हैव डन अ कबीरा सिन, यू किल्ड समवन, यू डिड ज़िना एडल्ट्री, You stole something, you lied, lying भी कबीरा गुनाह है ना. लेकिन हम ये नहीं कहेंगे यू आर नॉट अ मुस्लिम एनीमोर. हम किसी को देख के कहते हैं अस्तगफिरुल्लाह तुमने ये किया है, यू आर डूम्ड. एंड वी ब्लॉक द चांसेस फॉर पीपल टू कम टूवर्ड्स रिलीजन. समटाइम्स गर्ल्स कम टू मी एंड टेल मी आई वॉज इन अ रिलेशनशिप विद अ गॉड, विल अल्लाह पनिश मी? यू आर स्टिल अ मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह. इफ यू हैव रिसाइटेड कलमा, यू नो ऑल यू नीड टू डू इज कम बैक, डू इस्तिगफार. Block all those roads. Start working on your iman. You have submitted. Work on your iman. There is still hope for you. Remember that story? A person who killed 99 and then he killed 100. Jitne log bhi jinhone kalma padha hoga, wo sab jannat mein jayenge with the right aqeedah. Agar unhone koi gunah kiya hoga, they will go to hell. But time frame Allah subhanahu wa ta'ala have for each punishment. But ultimately they'll go to jannat. बहुत से लोग वैसे इसकी वजह से कहते हैं हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई बात नहीं, हम वी विल एंजॉय दिस लाइफ और वहां पे भी हमने चले जाना है बिकॉज हम कलमा गो एंड वील टॉक अबाउट इट लेटर, जिससे क्या फर्क पड़ता है. हम किसी को भी ये नहीं कह सकते ये तो जन्नती है, ये तो जहन्नमी है, तो तुमने जन्नत में जाना है, तुमने जहन्नम में जाना है. हम नहीं कह सकते किसी के बारे में. ठीक. और लास्ट चीज क्या है हमारे पास, हम किसी को भी काफिर नहीं कहेंगे खुद से. अगर हमारे सामने कोई आके कहता है तुम बताओ फलाने ये काम किया वो काफिर है कि नहीं है, आप उनको कहेंगे मे बी यू शुड कंसल्ट अ स्कॉलर, वो आपको बताएंगे. और दूसरी बात आप उन्हें कहेंगे अगर किसी ने कलमा पढ़ा है तो स्टिल अ मुस्लिम, ही माइट बी सेइंग थिंग्स विच आर अगेंस्ट ईमान बिकॉज इज अकीदा इज वीक. हम ऐसी डिस्कशन में नहीं पड़ेंगे. सो इंशाल्लाह कल हम क्या बात करेंगे, बिकॉज आई वॉन्ट यू टू कम अप विद ऑल द क्वेश्चन रिलेटेड टू दैट. कल हम बात करेंगे अबाउट अल्लाह सुभान व तआला. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.